बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर अहमद नोमान एंड दिस इज़ आवर सेकेंड लेक्चर ऑन केमिकल और क्रोजन प्रॉपर्टीज़ ऑफ एडवांस मटेरियल्स। इन आवर फर्स्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड अबाउट व्हाट आर द केमिकल प्रॉपर्टीज़, व्हाट इज़ क्रोजन and the causes for the corrosion, how corrosion happens, and what are the tools to prevent corrosion. In our previous lecture, we have briefly discussed that how can we prevent the corrosion. And in this lecture, we will inshallah discuss in details the method for the corrosion inhibition or the corrosion prevention. So let's start with our today's lecture. So now we will discuss how the nanotechnology or the advanced materials can be used for the inhibition of corrosion or corrosion prevention. So we know that nanostructure materials in the past 1 or 2 decades, they have actually established themselves as a very high performance materials in different areas of engineering, medical and material research, and also in chemistry and physics. And that is mainly because of their very unique properties. When we talk about nanomaterials, we know that their size is really small, and because of that reduction in size, so they have some extraordinary properties. For example, they have very high surface energy with reduction in size. The surface area increases significantly, and with reduction in size, the different physiomechanical and physiochemical properties of the materials are enhanced, and they are really different and better than the bulk material or the micro materials. So because of those really when we talk about nanomaterials, they are used in so many applications. They are really effective. Their efficiency is very good. So there is an idea that we can use this technology for inhibition of corrosion. So then there is talk about the development of some really high performance coatings which have nanomaterials in it, so that can be used to protect the metal surface from the corrosion. So nanostructure mostly material होते हैं कि इनकी जो properties होती हैं when they we compare them with the bulk material. For example, हमारे पास कोई भी metals है, for example copper है. So एक bulk material है, और अगर हम उसके nano particles की बात करें तो उनकी जो properties होती हैं they are really different, because when we increase the size of a material to nano level or sub micro level, सो इनका जो सरफेस एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है. जब अब व्हेन यू टॉक अबाउट इंक्रीज इन सरफेस एरिया, इट मींस के जो उनकी एक्टिव सेंटर्स हैं या जो उनकी रिएक्टिव साइट्स हैं वो भी ज़्यादा हो जाती हैं विद डिक्रीज इन द साइज. सो दैट्स व्हाई द नैनो स्ट्रक्चर मटीरियल्स हैव वेरी इम्प्रूव प्रॉपर्टीज व्हेन वी कंपेयर दैम विद देयर बल्क मटीरियल्स. सो व्हेन वी टॉक अबाउट यूज ऑफ द नैनो मटीरियल्स फॉर क्रोजन इनहिबिशन, सो देयर nanomaterials, if we use them in coating, so they nanomaterials can actually there are two methods by which they can absorb or they can cover the surface of the metal. First is they can physically absorb on the surface, or they can interact chemically and have a chemical absorption on the surface of the metal, and they can cover the surface and can inhibit the corrosion significantly. So the use of nanomaterials in general used coating for the metal surface, which is used for prevent corrosion, actually these nanomaterials, that they can enhance the corrosion protection, because they have a very small particle size and their surface area is really high. So they can improve the properties of the coatings in which they are used. So the coating have the high lifetime and higher efficiency against the corrosion inhibition.
एंड नैनो मटीरियल आर मोस्टली प्रेफर्ड इन द जनरल देर इंट्रोडक्शन इन टू द कोटिंग मटीरियल्स बिकॉज दे कैन एनहेंस द एफिशेंसी ऑल्सो बिकॉज देर सर्फेस एरिया इज वेरी हाई सो द अमाउंट ऑफ नैनो मटीरियल यूज विल बी लो इज कम्पेयर टू इफ वी आर यूजिंग द बल्क मटीरियल सो दैट विल डेफिनेटली ऑल्सो सेव द कॉस्ट एंड देर विल बी ईजी प्रोडक्शन ऑफ द मटीरियल एंड इट विल बी मोर इफेक्टिव अगेंस्ट द क्रोजन इनहिबिशन बिकॉज ऑफ दीज प्रॉपर्टीज ये भी कहा जाता है कि नैनो टेक्नोलॉजी के देर आर सो मैनी यूजेज देर आर डिफरेंट कमर्शियल यूजेज लेकिन जो कोटिंग्स हैं नैनो इनहेंस दे हैव सो वर्सटाइल एप्लीकेशन एंड जो मेन बेनिफिट है जब हम नैनो कोटिंग की बात करते हैं सो दे एक्चुअली गिव ड्यूरेबिलिटी टू द कोटिंग ऑफ ऑन द सर्फेस ऑल्सो वेन वी आर यूजिंग नैनो कोटिंग सो जो स्ट्रेंथ होती है कोटिंग की दैट इज ऑल्सो इनहेंस्ड सिमिलरली इन सम केसेस वी रिक्वायर सम ऑप्टिकल क्वालिटी सो वी कैन यूज दोज नैनो मटीरियल विच एनहेंस द ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द कोटिंग सो जो ऑप्टिकल जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो भी बेटर होती हैं इफ वी आर यूजिंग नैनो कोटिंग एंड द सब मोर इम्पॉर्टेंट थिंग बिकॉज वी आर फॉर एग्जाम्पल इन पाकिस्तान वी हैव हॉट समर्स सो इफ वी आर यूजिंग नैनो कोटिंग सो दे हैव द हाई थर्मल स्टेबिलिटी सो जो वो कोटिंग्स होती हैं वो हाई टेम्परेचर पे भी एफिशिएंट रहती हैं और वो डैमेज नहीं होती सो दे आर दीज मैनी एडवांटेजेस ऑफ नैनो कोटिंग इफ वी कंपेयर देम विद द कन्वेंशनल कोटिंग सो दैट्स वाई जो नैनो कोटिंग जो है दिस इज द मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड अप्रोच फॉर द क्रोजन कंट्रोल सो इट इज़ द मोस्ट प्रेफर्ड अप्रोच जो है वो क्रोजन इनहिबिशन की कि उसके ऊपर जो है वो नैनो कोटिंग की जाए सर्फेस के ऊपर ऑन द मेटल सर्फेस सो दैट इज द मोस्ट कॉमनली यूज मेथड नाउअडेज अगेंस्ट द क्रोजन इनहिबिशन सो जब हम बात करते हैं थिन फिल्म कोटिंग की या मटेरियल्स की तो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ मटेरियल जो कि यूज़ हो रहे हैं डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सी मेटल सर्फेस है और आप कहाँ पे उसको अप्लाई कर रहे हैं वेयर यू आर गोइंग टू यूज़ दैट एक्चुअली मेटल आर द मटेरियल सो डिपेंडिंग ऑन देयर एप्लीकेशन और द एंड यूज जो है वो डिसाइड किया जाता है कि वट काइंड ऑफ कोटिंग शुड बी डन सो दे आर सो मैनी मटीरियल विच आर यूज फॉर द फिल्म कोटिंग फॉर एग्जाम्पल देर इज पोली यूरिथीन है देर इज पोली अमाइड पोलीएस्टर्स पी वी सी एक्राइलिक्स एल्काइड्स एंड एपॉक्सी कोटिंग सो देर इज अ वराइटी ऑफ मटीरियल विच कैन बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ थिन फिल्म कोटिंग टू प्रोटेक्ट द मेटल्स फ्रॉम द क्रोजन सो हाउ द क्वेश्चन इज के जो कोटिंग है ये कैसे प्रिवेंट करेंगी अगेंस्ट द क्रोजन सो द मेन रोल ऑफ दिस कोटिंग इज कि ये डिले करती हैं क्रोजन को हाउ कि दे प्रिवेंट द रिएक्टिव स्पीशीज फॉर एग्जाम्पल क्लोरीन है हाइड्रोक्सल आयन है वाटर है ऑक्सीजन है देर कैन बी मैनी अदर पोलूटेंट्स के जो कि ऑक्सीडेटिव इन नेचर होते हैं विच कैन जो कि ऑक्सीडाइज कर सकते हैं मेटल सर्फेस को एंड दे आर हाई एफिनिटी टू रिएक्ट विद द मेटल्स सो दिस कोटिंग एक्चुअली एक्ट एज अ बैरियर के जो मेटल को प्रोटेक्ट करती हैं फ्रॉम दिस डिफरेंट प्लूटेंट्स और पिगमेंट्स के जो कि मेटल को ऑक्सीडाइज कर सकते हैं सो अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ के ये जो हम वी कैन यूज़ द कोटिंग फॉर एग्जाम्पल नॉर्मली पेंट यूज़ करते थे हमने डिस्कस किया कि जब पेंट यूज़ करते हैं तो इट कैन बी इट सर्फेस कैन बी डैमेज बाय सम हार्श इन्वायरमेंट सो सिमिलर जो हम नैनो कोटिंग यूज़ कर रहे हैं सर्फेस के ऊपर सो दे कैन ऑल्सो गेट डैमेज दैट कैन बी बाय फिजिकल मैथड्स और केमिकल मैथड्स सो देर आर डिफरेंट वेज और डिफरेंट थिंग्स विच कैन डैमेज द सर्फेस ऑफ द थिन फिल्म कोटिंग फॉर एग्जाम्पल दे कैन गेट स्वेल बाय वाटर एब्जॉर्प्शन और दे कैन बी डिसोल्यूशन फॉर एग्जाम्पल वी आर यूजिंग सम जिंक ऑक्साइड एंड वी नो दैट जो जिंक ऑक्साइड होती है फॉर एग्जाम्पल अगर एसिटिक आपके पास वाटर है और जो जिंक ऑक्साइड है वो उसके अंदर बहुत ईजिली डिजॉल्व हो जाती है सो इफ़ वी आर यूजिंग जिंक ऑक्साइड कोटिंग एंड इट इज़ एक्सपोज टू सम एसिडिक कंडीशन
वो जो उसकी जो लेयर है वो उसकी डिजॉल्व हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी। सिमिलरली इफ देर इज अ हाई स्ट्रेंथ यूवी लाइट है तो दैट कैन एक्चुअली चेंज इट्स कलर और इट कैन डैमेज इट्स सर्फेस। सिमिलरली इफ वी आर टॉकिंग अबाउट वेरी हाई टेम्परेचर का, अगर इसको किसी मटीरियल को किसी ऐसी जगह यूज़ किया जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है सो दैट हीट कैन ऑल्सो एक्चुअली डैमेज द सर्फेस। सिमिलरली इफ वी आर यूजिंग इट इन द आउटडोर सम कोटिंग्स एंड देर इज सम एसिड रेन इन दोज एरिया सो दैट एसिड रेन ऑल्सो कैन डैमेज द सर्फेस। सो देर कैन बी डिफरेंट थिंग्स और फैक्टर्स विच कैन डैमेज द सर्फेस ऑफ द थिन फिल्म। फॉर एग्जाम्पल दिस डायग्राम बिलो शोज दैट दे कैन बी ऑक्सीजन विच कैन ऑक्सीडाइज द थिन फिल्म सर्फेस, यूवी लाइट कैन ऑल्सो जो है वो डैमेज कर सकती है थिन फिल्म को। सिमिलरली जो मॉइस्चर है, जो वाटर है, इट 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 कैन हैव नेगेटिव और डिटेरियोरेटिंग इफेक्ट ऑन द थिन फिल्म। एंड द सेकेंड डायग्राम वी कैन यू कैन सी दैट दिस इज द फिल्म के जिसके ऊपर काफ़ी सारे स्क्रैच भी हैं एंड इट इज़ दिस फिल्म इज़ रियली डैमेज। सो आफ्टर दिस लाइक इफ इट्स इन दिस कंडीशन बेटर वेदर इट इज़ बाई फिजिकल वेज और बाई केमिकल मेथड, अगर डैमेज हो गई है सो इट कैन नॉट प्रिवेंट फर्दर द अगेंस्ट द क्रोजन, सो वी हैव टू पेंट इट अगेन और विद वी हैव टू कोट इट अगेन। सो विच इज़ एक्चुअली टीडियस प्रोसेस एज वेल एज इट एड्स टू द कॉस्ट। सो वट इज़ द सोल्यूशन फॉर दिस, दैट वी शुड इन्हेंस द स्ट्रेंथ ऑफ दिस और एंड एफिशेंसी ऑफ दिस थिन फिल्म्स, सो विच कैन बी यूज बाय इनकॉर्पोरेटिंग सम डिफरेंट फंक्शनलाइज नैनो मटीरियल्स टू। डिपेंड करता है कि अगर आपने किसी ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ पे फॉर एग्जाम्पल टेम्परेचर ज़्यादा है सो आप इन कोटिंग्स के अंदर वो नैनो मटेरियल डाल सकते हैं, उनकी सरफेस फंक्शनलाइजेशन ऐसी कर सकते हैं कि जो ज़्यादा हीट पे जो है वो बर्दाश्त कर सकते हैं। सिमिलरली इफ इट इज़ यू हैव टू यूज़ इट आउटडोर्स और जहाँ पे सनलाइट बहुत स्ट्रांग है सो वी कैन ऐड दोज नैनो मटीरियल विच प्रोटेक्ट इट अगेंस्ट द यूवी लाइट रेडिएशन। सो बाय इनकॉर्पोरेटिंग दीज नैनो मटीरियल्स वी कैन प्रोलॉन्ग द लाइफ ऑफ दीज थिन फिल्म एंड वी कैन एक्चुअली इन्हेंस ऑल्सो देयर एफिशेंसी। सो बाई दिस वे वी कैन इंक्रीज द एफिशेंसी एंड ऑल्सो वी कैन रिड्यूस द कॉस्ट विच फॉर देयर रिप्लेसमेंट और विच इज़ अगर आप दोबारा उसको कोटिंग करने पड़ता है बार बार तो जो कॉस्ट होती है आप उसको भी बचा सकते हैं। सो एज वी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस स्लाइड के वी कैन यूज़ नैनो मटीरियल्स एंड हम उनके केमिकल फंक्शनलाइजेशन कर सकते हैं। अगर हमारे पास एक नैनो मटेरियल है और उसको हमने किसी ऐसी जगह यूज़ करना है जहाँ पे वाटर बहुत ज़्यादा है तो हम उसके अंदर ऐसे फंक्शनल ग्रुप उसकी सरफेस पे लगा सकते हैं विच आर हाइड्रोफोबिक, कि जो वाटर को जो है वो रिपेल करते हैं, सो वी कैन प्रोटेक्ट इन दिस वे दोस दैट सरफेस अगेंस्ट द वाटर। सिमिलरली वी कैन ऐड दोज मटेरियल जो कि यूवी लाइट को जो है वो अगेंस्ट जो है वो उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, हम वो मटेरियल ऐड कर सकते हैं। इसी तरह अगर हमें जो है वो ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ पे जो कोटिंग है उसको ऐसे इन्वायरमेंट के एक्सपोज होना है जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होना है तो हम नैनो मटेरियल की जो सरफेस है उसको ऐसे जो है तरीके से उसको फंक्शनलाइज करेंगे, उसके ऊपर ऐसे इस तरह के मटेरियल लगाएंगे कि जो हाई टेम्परेचर पे रेजिस्टेंट और जो उसकी स्टेबिलिटी को और थर्मल स्टेबिलिटी को इन्हांस करते हैं। सो दे आर डिफरेंट एक्चुअली काइंड ऑफ मटीरियल विच आर यूज फॉर नॉर्मली जो नैनो मटीरियल मोस्टली यूज हो जाते हैं होते हैं डिपेंडिंग के कहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं और कोटिंग किस तरह की है। सो वी कैन ऐड डिफरेंट काइंड ऑफ नैनो मटीरियल, फॉर एग्जाम्पल वी कैन यूज़ SiO2, वी कैन यूज़ टाइटेनियम डाइऑक्साइड, वी कैन यूज़ जिंक ऑक्साइड, वी कैन यूज़ एलुमिनियम ऑक्साइड एंड देर आर सो मैनी नैनो मटीरियल विच कैन बी यूज इन द थिन फिल्म कोटिंग्स टू इन्हेंस देयर एफिशिएंसी अगेंस्ट क्रोजन। सो देर इज अनदर पॉसिबिलिटी ऑफ चेंजिंग द कंपोजिशन ऑफ द थिन लेयर कोटिंग के, आप डिपेंड करता है कि आपने जो भी कोटिंग है कहाँ पे यूज़ करनी है और जो मटेरियल है आपने उसको कहाँ पे यूज़ करना है, सो डिपेंडिंग ऑन दैट वी कैन यूज़ डिफरेंट काइंड ऑफ कोटिंग।
So one of the option is if we use the hybrid coatings which serve multiple functions on the surface of the metal to prevent it against the corrosion. So one method is if we use the hybrid coating of inorganic components and organic components. So inorganic components, which are mostly the nanoparticles. So the nanoparticles होते हैं, they enhance actually their resistance or scratch resistant जो है resistance है उसको increase करते हैं, और also उनकी जो adhesion होती है thin layer की with the metal surface उसको enhance करते हैं. And depending के आपने कौन सी coating use कर रहे हैं, आपने कहाँ पे material को use करना है, तो आप कोई different nano material use कर सकते हैं. एंड द सेकेंड हम जो है जो हाइब्रिड कोटिंग है उनके ऊपर हम ऑर्गेनिक कंपोनेंट यूज़ करते हैं, और ऑर्गेनिक कंपोनेंट का जो है वो डिफरेंट फंक्शन होता है. फॉर एग्जांपल इट जो है इनहेंसेस द डेंसिटी ऑफ द कोटिंग, और जो उसकी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कोटिंग उसको जो है वो इंक्रीज करता है. सो बाय यूजिंग दिस हाइब्रिड कोटिंग वी कैन आल्सो इनहेंस द एफिशिएंसी ऑफ दिस थिन लेयर्स ऑन विद व्हेन वी टॉक अबाउट द अगेंस्ट द क्रोजन inhibition. So by using these hybrid coatings we can get coating of our desired composition to ensure ke jo hamari corrosion inhibition hai wo maximum hai in that given environment. But as we discussed in the previous slide, it totally depends ke what is your application, ki aapne us material ko kahan pe use karna hai. So depending if there is we are using a material outside or जहाँ पे बहुत ज़्यादा यूवी से एक्सपोज हो रहे हैं, सो वी कैन यूज़ दोज मटीरियल्स वो नैनो पार्टिकल्स के जो एक्ट एज अ यूवी ब्लॉकर. सो इन दोज कोटिंग्स वी कैन एज फॉर एग्जाम्पल नैनो जिंक ऑक्साइड है या सीरियम ऑक्साइड है. सो दीज हैव वेरी एक्सीलेंट फोटो एंड थर्मल स्टेबिलिटी. सो अगर हम इनको यूज़ करते हैं तो वट हैपन्स इज के दे इनहेंस द stability of the coating against the UV light. Similarly, we can use some composite of zinc oxide and epoxy, and we can use them as the coating on the metal surface. So they also very effective against the scenario ki jahan pe UV light bahut zyada hoti hai. So they also protect the coating. So jo hai wo ताकि जो coating है वो उसको एक्सपोज ना हो, उसकी जो सरफेस है मेटल की वो एक्सपोज ना होने दो, और वो जो है वो क्रोजन को प्रिवेंट करती है. सिमिलरली अगर आपके पास जो है वो किसी ऐसी जगह आपने कोई एप्लीकेशन है कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्क्रैच होता है या एब्रेशन है, तो इन दोज कोटिंग वी कैन एज एड नैनो सिलिकॉन ऑक्साइड और नैनो एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिकोनियम ऑक्साइड. So by using these nanomaterials we can improve the mechanical properties and for example their hardness and scratch resistance of those thin films. So by using these nanomaterials jo hum unki strength hai jo against scratch and abrasion usko enhance kar sakte hain. So they last long and they can prevent against the corrosion for longer time periods. So far we have discussed के जो coating जो है हम use करते हैं different, और जो galvanizing use करते हैं ताकि उसकी surface जो है उसको हम protect कर सकें corrosion से. But there are certain cases के जहाँ पे सिर्फ हमें उसकी surface को coat करने से जो है फ़ायदा नहीं होता. For example जब हम बात करते हैं aircrafts की, तो वहाँ पे जो steel use हो रही है वहाँ पे ना सिर्फ आपको corrosion protection चाहिए बल्कि आपको very high strength भी चाहिए. So in such a case जो है what we do is के जो स्टील है उसको मॉडिफाई किया जाता है, उसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ किया जाता है, और उसके अंदर इस तरह से चेंजेस की जाती हैं कि वो इट्सेल्फ जो है वो क्रोजन रेजिस्टेंट होती है. वी नो के जो स्टेनलेस स्टील्स जो होती हैं क्रोजन रेजिस्टेंट होती हैं, और देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ स्टील्स अवेलेबल. सो नॉर्मली जो है अगर आप इसको बात करें स्टेनलेस स्टील की जो हाई एफिशिएंसी जो मटेरियल्स के लिए यूज़ होती हैं, तो नॉर्मली इसको पांच डिफरेंट कैटेगरीज में कैटेगराइज किया जाता है, और दैट एक्चुअली डिपेंड्स कि उसके अंदर क्या क्या मौजूद है, क्या कंसंट्रेशन है डिफरेंट जो कंपाउंड्स हैं. सो नॉर्मली जो स्टेनलेस स्टील यूज़ हो रही हैं दे कंटेन सम कार्बन होता है उनके अंदर. इट्स अमाउंट मे वेरी फ्रॉम 0.08 टू 0.025%. And it contains chromium that can be from 12 to 26%, and also it contains
निकल जो है अप टू 22%। सो डिपेंडिंग कि इनकी रेशियो कितनी है, इनकी अमाउंट कितनी है, दे द स्टील्स आर गिवन डिफरेंट नेम्स एंड द पर्पज ऑफ एडिंग दीज एक्चुअली निकल क्रोमियम एंड कार्बन इज टू इंक्रीज द मैकेनिकल स्ट्रेंथ ऑफ द स्टील एंड ऑल्सो द क्रोजन रेजिस्टेंट। सो फॉर केस ऑफ एयरक्राफ्ट जहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रेंथ भी चाहिए एंड ऑल्सो क्रोजन रेजिस्टेंट, सो देर इज़ अ स्पेसिफिक काइंड ऑफ स्टील जो वहाँ पे यूज़ होती है जिसको प्रेसिपिटेशन हार्डनिंग स्टील कहा जाता है, जिसको पीएच स्टेनलेस स्टील कहा जाता है। एक स्पेसिफिक काइंड ऑफ स्टील होती है जिसको हार्डन किया जाता है थ्रू बाय ट्रीटमेंट एट हाई टेम्परेचर, और ये जो स्टील होती है आफ्टर हार्डनिंग जो है इट कैन विदस्टैंड वेरी हाई प्रेशर एंड हाई टेम्परेचर एंड ऑल्सो इट इज़ क्रोजन रेजिस्टेंट एंड इट इज़ फॉर एग्जाम्पल अगर वहाँ पर बारिश होती है, क्योंकि बिकॉज एयरक्राफ्ट हैव टू वेयर ऑल काइंड ऑफ एनवायरमेंट वे हाई प्रेशर हाई आर वेरी लो टेम्परेचर एंड ऑल्सो द मॉइस्चर, सो दीज काइंड ऑफ स्टील्स आर यूज देयर विच आर रेजिस्टेंट टू ऑल ऑफ दैम एंड दे आर ऑफ वेरी हाई स्ट्रेंथ। सो दैट प्रीवियस स्लाइड हमने डिस्कस किया अबाउट जो एयरक्राफ्ट होते हैं उनके लिए स्टील। नेक्स्ट हमारे पास जो होता है जो पानी के अंदर शिप चलते हैं तो दे हैव अ टोटली डिफरेंट इन्वायरमेंट, सो दे हैव टोटली डिफरेंट रिक्वायरमेंट, सो वी हैव टू प्रिपेयर और वी हैव टू यूज़ अ टोटली डिफरेंट काइंड ऑफ स्टील विच हैव टोटली डिफरेंट प्रॉपर्टीज। सो इन फॉर दैट शिप एक्चुअली टू अवॉइड द क्रोजन रेजिस्टेंट एंड टू गिव द हाई मैकेनिकल स्ट्रेंथ ऑफ स्टील, बिकॉज जो शिप होते हैं वो सी के अंदर चल रहे हैं और वहाँ पे जो है सी वाटर जो है वो दैट मोस्टली कंटेन्स अराउंड 4-5% जो है वो, एंड डिपेंडिंग ऑन एक्चुअली कौन से ओशियन है वहाँ पे उसकी डिफरेंट कंसनट्रेशन होती है सोडियम क्लोराइड की। सो जो सोडियम क्लोराइड होते हैं या जो सॉल्ट्स होते हैं हमने पहले भी पढ़ा था कि वो इन्हेंस करते हैं कैटलाइज करते हैं क्रोजन रेजिस्टेंस को क्रोजन को। सो इन दैट केस वी हैव टू यूज़ अ स्पेसिफिक काइंड ऑफ मटीरियल विच इज़ हाईली रेजिस्टेंट टू क्रोजन एंड विच हैज़ आल्सो वेरी हाई स्ट्रेंथ। सो फॉर दैट पर्पज जो द स्टील यूज होती है जो उन शिप्स के अंदर इट उसके अंदर जो है वो सीरियम को ऐड किया जाता है ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग एंड इट इज़ ऑब्जर्व के बाय द एडिशन ऑफ सीरियम टू द स्टेनलेस स्टील उसकी जो क्रोजन रेजिस्टेंट होती है नॉर्मल जो स्टेनलेस स्टील होती है उसकी निस्बत बहुत ज़्यादा हो जाती है। और अनदर एडवांटेज ऑफ सीरियम है ये भी होता है कि ना सिर्फ उसकी क्रोजन रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है बल्कि सीरियम को ऐड करने से उसकी जो स्ट्रेंथ है जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है और टेंसाइल स्ट्रेंथ है इट इज़ आल्सो इन्हेंस अराउंड 10%। सो डिपेंड करता है कि आपने जो है वो आपकी जो यूज़ कहाँ पे है, सो डिपेंडिंग ऑन दोज कंडीशन देर आर डिफरेंट जो है वो तरह की जो मॉडिफिकेशन की जाती है मटीरियल्स के अंदर टू अवॉइड द क्रोजन। एंड देर इज़ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट फील्ड के जहाँ पे हमें क्रोजन रेजिस्टेंट मटीरियल चाहिए होते हैं और वो है एनर्जी रिलेटेड के जहाँ पे वेस्ट से एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है एंड नॉर्मली दे दीज एनवायरमेंट्स हैव वेरी हाई टेम्परेचर, सो वी नीड सच मटीरियल विच आर क्रोजन रेजिस्टेंट एट वेरी हाई टेम्परेचर बिकॉज दीज प्रोसेस इन्वॉल्व स्टीम एंड दैट स्टीम इट हैज़ टेम्परेचर अबाव 400 डिग्री सेल्सियस एंड ऑल्सो जो प्रेशर जो होता है वो इट्स मोर देन 3.9 मेगा पास्कल। सो इन दीज बॉयलर्स अगर देर इज़ अ लिटल बिट क्रोजन, सो जो है क्रोजन अगर वहाँ पर हो जाती है सो दैट कैन रिजल्ट इन द ब्लास्ट ऑफ द बॉयलर्स बिकॉज उसकी जो कहीं से भी थोड़ा सा वीक होता है तो ब्लास्ट हो सकता है। सो इन सच जो बॉयलर्स होते हैं वहाँ पर ऐसे मटीरियल यूज़ करने पड़ते हैं कि जो बहुत ज़्यादा क्रोजन रेजिस्टेंट हो और जिनकी जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ हो बहुत ज़्यादा हो जो वेरी हाई टेम्परेचर और प्रेशर को विदस्टैंड कर सकें। सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ क्रोजन रेजिस्टेंट मटीरियल एंड कोटिंग विच हैव बीन डिवेलप्ड फॉर यूज़ इन दैट काइंड ऑफ एप्लीकेशन वेयर हाई टेम्परेचर इज़ यूज। फॉर एग्ज़ाम्पल एलुमिनियम स्प्रे किया जाता है, एक स्पेशल काइंड ऑफ अलॉय है विच इज़ नोन एज 80-20 क्रोमियम अलॉय एंड दैट इज़ ऑल्सो यूज फॉर हाई टेम्परेचर इन्वायरमेंट्स। दैन वी हैव एच वी ओ एफ स्प्रेड निकल क्रोमियम सिलिकॉन ब्रोन अलॉय है, एक्चुअली एच वी ओ एफ स्टैंड फॉर हाई वेलोसिटी ऑक्सीजन फ्यूल, दिस इज़ अनदर काइंड ऑफ स्प्रेइंग टेक्निक एंड there is another kind of alloy. So there are multiple kind of alloy. For example, there is another kind of steel which is 310S type of stainless steel कहा जाता है, that is used for boilers and high temperature environment and there are some
other alloys, for example chromium, molybdenum, nickel alloy. And there are also some kind of high durability coatings which are used on the metal surface to avoid the corrosion in high temperature environment. इनको सरमेट कहा जाता है. सरमेट इज बेसिकली अ कोर टर्म विच इज यूज फॉर मेटल एंड सिरेमिक. सो सर इज फॉर सिरेमिक एंड MET इज फॉर मेटल. सो दीज आर एक्चुअली अ कंपोजिट मटीरियल मेड फ्रॉम सिरेमिक्स एंड मेटल्स एंड विच हैव अ वेरी हाई रेजिस्टेंट टू क्रोजन. सो देयर कोटिंग इज एक्चुअली यूज ऑन द मेटल सर्फेसिस एंड फॉर देयर यूज इन वेरी हाई टेम्परेचर एनवायरमेंट. सो वट डज इट मीन इज के डिपेंडिंग वे वी हैव टू यूज दैट मेटल एंड टू अवॉइड द to protect it from the corrosion, we use different kinds of alloys, we can use different kinds of coatings, we can use different functionalized nanomaterials embedded into those coatings to protect the surface from the environment. So in this table I have tried to summarize some different materials which are used in different applications. For example, if we are dealing with peroxides, amines or organic acids, so the preferred material is aluminium, which helps in the protection from corrosion. For the industries which are using hydrocarbons, some petroleum fractions or oxides or glycols, so there we use steels. Sometimes we use alloy steels, and in some cases, for example, where we are dealing with acids, for example, nitric acids and phosphoric acids, urea, organic acids, so you are using stainless steels. In case we are dealing with aldehydes, alcohols and some specific organic acids, so we protect the metal surface by from corrosion by using some copper alloys. While if we are using some very high concentrated nitric acid, or we are using sulfuric acid, caustic soda, chlorine, so we use nickel alloys. Similarly, for different kind of compound, for example, fuming nitric acid, sulfuric acid or chlorine, we can also use some titanium, tantalum or zirconium material on the surface of the metal to protect it from the corrosion. So that shows ke hamare paas depending ke hum kaun si industry hai, kaun si application hai, wahan pe hum kaun si chemical species jo hain wo maujood hain which can cause corrosion. So depending on the specific environment, we decide what kind of material is required there to protect it from corrosion. थैंक यू. दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई रियली होप कि आपको इसमें से कुछ ना कुछ ज़रूर समझ आया होगा. एंड इन केस यू हैव ट्रबल इन अंडरस्टैंडिंग सम टर्मिनोलॉजीज, और अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आया आपको, सो यू आर रियली फ्री टू आस्क एनी क्वेश्चन. सो प्लीज़ लिसन दिस लेक्चर केयरफुली एंड लेट मी नो इफ़ यू डोंट अंडरस्टैंड एनी थिंग. थैंक यू. अल्लाह हाफिज़.